So first we discuss two problem related to this equation. Force is minus du by dr with n cap. This is the first equation. And the second equation is du equals to minus f dot dr. Okay. So suppose we use the first question. Suppose the force is given 2xi minus y squared j plus 3zk newton. Okay. And due to that force, the particle move from, suppose, origin to a point where the coordinate is 2 plus minus 1 plus 2 plus 1 meter. Find potential energy at, suppose this point is P, this is the origin, okay? So at P, this one is the force. Find the potential at P. No. Huh? So I'm going to delay the join column, so internet problem has to lag, but bole debe. Congratulations. So, Dara Bolchi. So, find the potential at P. Potential energy at origin is suppose 10 joule. So, this is a lovely question. Yes, no issue. I can repeat the question. Bonibroto. Ar ekhon ke dhuklo? Bonibroto dhuklo na? Bonibroto dhuto kano? Haan sir, ami dhukchi. Abar arte jagat theke tu dhukchis kano? Oh sir, ami bodhe laptop theke try korchilam to. Okay, no issue. Chalo. These are the two equations. These are the two equation which I mentioned earlier, okay, these two are the very, very important question in entrance exam, especially in IIT. This type of questions sometimes they give you. So mostly we discuss this type of question in class 12. But as I suppose this year, you class 11 students are very good. So because of that, I'm trying to discuss this question. So the question is that these are the two relation. One is du is f dr. Another one is from this f is minus du by dr and this n cap. Okay. So my first question is force is given. So 2xi minus y squared j plus 3jk. The particle move from origin to a point P whose coordinate is minus 1, 2 plus 1 meter. And origin is in 0, 0, 0. So find the potential at P, that point, the potential energy at that point, the potential energy at the origin is suppose 10 joule. Means very simple, if you are able to find out the change in potential energy, final minus initial, so you can find out the final one. So I give you 2 minutes for that. First you try. Sir, I done a mistake with. Okay. Let's try. So obviously we use this equation, this one. And as I said earlier, that is Vagdane formula ta mone ache to dher hoyto je du equals to minus f, taking integration f dot dr to find out the total work done. So minus f you have 2xi minus y squared j plus 3zk dot
dr you can write dxi dyj dzk. So on that basis, acha, you can put the coordinates also 0 comma 0 comma 0 and this is minus 1 comma 2 comma 1 and here you put du origin 0 comma 0 comma 0 the value is equals to 0 and you have to find out the potential at p. 10 dava tu. Oh sorry, not 0, I'm sorry, 10. Taina? Yes. So now, as I have all the information, I can remove that part. So minus 2x dx minus y squared dy plus 3z dz 0 comma 0 comma 0 and minus 1 comma 2 comma 1. So this is called the triple integration. Still now you don't know, even you don't know in no integration, single integration, but it's a triple integration. इसमें डरने का कुछ नहीं है, ये पूरा ब्रैकेट में है. सो हम लोग इंडिविजुअली कर लेंगे x dx, सो लिमिट फ्रॉम 0 टू माइनस 1, देन माइनस ऑफ माइनस इज प्लस y स्क्वायर dy, 0 टू 2 माइनस 3 z dz 0 टू 1. सो नाउ माइनस 2 x square by 2. Achha, here you can write u 10 and up. So up minus 10 0 to minus 1 plus y cube by 3 0 to 2 minus 3 z square by 2 0 to 1. So this 2 cancel. What you have minus minus 1 square minus 0 plus 2 to the power cube minus 0 by 3 minus 3 by 2 1 square minus 0. What you have minus 1 plus 8 by 3 minus 3 by 2 6 is the LCM. So minus 6 plus 16 minus 9. So 9, 10, 12, 14. So 16 minus 15 by 6, 1 by 6. So UP is 10 plus 1 by 6, 61 by 6 joule. Is it clear? Yes, sir. You understand? So this is totally integration based question. So force deva ache, so in that way we can find out the potential energy. Is it clear? Yes, sir. Now the second type of question. Now the second type of question in which suppose a potential is given. Suppose the potential is given. Potential is given, the equation of potential energy, suppose given 3x square minus 2y plus z cube joule. Okay, and the question is that find force at point P, which is suppose minus 1, 2, plus 1 meter. Just I give it randomly. So now see, it's a different question. They give you the potential energy and they ask you to find out the force. This is a much better question. Actually, now initial point deni. Force to position, jekono ekta point dilei holo. Force er jonno to force, to find out the force, you need a particular point. Force to ekta point e lage. Force to change in force now. Okay. But for potential, you need the potential difference. So they give you the potential difference. Okay.
And to calculate force, you need a particular point where the total, at that point, what is the total force? Huh? Even they ask you the magnitude. Okay. So when you have this type of question, so first of all, you write, you have to write force that is minus du by dr with n cap. Why I put this n cap? Because force is a vector quantity. So du by dr, actually it means minus du by dx for the x-axis, du by dy for the y-axis, and du by dz for the z-axis. So it's a new type of differentiation, which I can give you guarantee ki you don't know this type of differentiation still now. Almost you complete your differentiation. Tiny differentiation to complete hoye geche tader? Yes, sir. But ei dhoroner differentiation tora asha kori korish ni. Partial differentiation korechish ki? Ek duta. Ek duta. Partial differentiation mein kya hota hai? Ek ko differentiation karna hai, keeping the other constant. So the rule is that you have to differentiate x keeping y and z constant. You have to differentiate y keeping x and z constant. You have to differentiate z keeping x and y constant. So for that, you need the individual. When you differentiate u with respect to x keeping y and z constant, so these two are automatically constant. And what is the value of the constant, the differentiation of the constant? Zero. So you can directly write 6x. Is it clear? Is it clear? Yes, sir. Now you have to differentiate u with respect to y, keeping x and z constant. So minus 2. And differentiation of y, u with respect to z, keeping x and y constant. So you have only 3z squared. So now your actual force is minus 6x, which coordinate? I. Then minus 2. J coordinate and plus 3 z square k coordinate. So if you introduce that negative sign, 6i plus 2j minus 3 z square k. Is it okay? Yes, sir. Is it okay? Now force, as you have to find out in a particular point, the point is minus 1, 2, comma 1. That sign is actually a coordinate sign, triple line. Two line means equal, but it's not equal. It's the coordinates. That's why sometime in some writer use triple line. So don't confuse. They are the same thing. So minus 6, the value of x is 1, minus 1. So you can put minus 1 I. Then no y is there. So z, y is constant. So you write 2j. And for z, minus 3, z is 1. Okay, so what is your equation? 6i plus 2j minus 3k. That is the vector form. Shori di eta ami? Yes, sir. Okay. Amake note gulo banate hobe. Ami kichui korini. Acha video recording hocche to. Okay. So now magnitude of force sometime they ask you. So don't worry. 6 square plus 2 square minus 3 square, you have 36 plus 4 plus 9, that is 49. Aha, ki sundar answer hello, 6. Perfect answer. You understand? Yes, sir. Lovely question, huh? Which is totally based on entrance exam. Koi school tumhe ye sab nahi batayega. कोई भी स्कूल, चाहे स्कूल में एंट्रेंस एग्जाम का पढ़ाई हो नहीं हो, तुम लोग चेक करके देख सकते हो। मोस्टली এখান থেকে চেঞ্জ ইন মোমেন্টাম বের করা যাবে, মানে যে জিজ্ঞেস করে মোমেন্টাম চেঞ্জ ইন মোমেন্টাম তো এখান থেকে পাবে না। মোমেন্টামের জন্য তোমার ফর্মুলা কি? মোমেন্টামের ফর্মুলা হচ্ছে ফোর্সেস ডিপি বাই ডিটি। সো পটেনশিয়াল ইজ ডিফারেন্ট থিং এন্ড পটেনশিয়াল, ইয়ে তো মোমেন্টাম হে and it's a potential energy. These are the total different thing. এটাকে টাইমের রেস্পেক্টে ইন্টিগ্রেট করা যাবে না? ইউ তো, ইউ তো, ইউ কে দিয়ে তুমি মোমেন্টামের টাইম কি করে পাবে? ফর দ্যাট দে গিভ ইউ দ্য মোমেন্টাম। আচ্ছা, ওকে। এন্ড মোমেন্টাম ইজ আ ভেক্টর কোয়ান্টিটি এন্ড পটেনশিয়াল ইজ আ স্কেলার কোয়ান্টিটি।
So you understand the difference. Jokhoni momentum debe, they give you IJK form. But when they give you the potential, they give you in, they don't give it in IJK form because potential is a scalar quantity. So potential is a scalar quantity and they ask you the vector quantity force. So then you have to use this formula. Okay. So A level er formula question, mere hisab se tum log class 11 mein koi book mein tum log ko nahi milega. Check karke dekhna, agar milega to mujhe batana, mujhe bhi pata chalega achha is book mein hai. तो मैं भी तब बोल डीसी पांडे चेक करके बताना ना कोई भी बुक अनुराग मिश्रा यू कैन चेक एंड देन टेल मी टेक अ स्नैप एंड देन सेंड मी कि सर यहां पे देखो है तो हमको भी लगेगा अच्छा है चलो ठीक है तो मैं बोलूंगा तो हम कि इस बुक में मिलेगा मुझे जितना मालूम है शायद नहीं है कोई बुक में 11th का लेवल का कोई बुक में 12th में हो सकता है ओके सो नाउ आफ्टर दैट पार्ट So before we start potential energy of a spring, मुझे मैंने तुम लोगों को ये भी प्रॉमिस किया था स्प्रिंग का भी बहुत कुछ बताना है तुम लोगों को ठीक है जितना हो सकता है उतना बताएंगे फर्स्ट ऑफ ऑल देखो अगर मेरे पास एक स्प्रिंग है तो मेरा हेडिंग है स्प्रिंग हाँ स्प्रिंग में सबसे पहले क्या है इफ यू हैव अ स्प्रिंग अगर तुम mg नीचे की तरफ दे रहे हो तो ये इधर आया आएगा एंड व्हेन यू रिलीज इट सो डिस्प्लेसमेंट या इलोंगेशन इज इन दिस डायरेक्शन एंड इफ यू रिलीज द वेट मींस इसको दिखाने का और अच्छा तरीका है इफ यू पुट सम एंड इफ यू पुट सम वेट हियर सो व्हाट यू रियलाइज इट विल बी जितना वेट ज्यादा दोगे ये उतना इलोंगेट करेगा और जहां वेट रिलीज करोगे वो बैक जाएगा जाएगा ना यस सर तो इससे क्या हो रहा है व्हेन यू रिलीज इट ये जो स्प्रिंग फोर्स है ये ऊपर की तरफ जा रहा है सो दैट मींस स्प्रिंग फोर्स एफ इज डायरेक्टली प्रोपोर्शनल टू इलोंगेशन जितना ज्यादा इलोंगेशन चाहिए उतना ज्यादा वेट डालो है ना मतलब फोर्स जेनरेट करो और जब तुम उसको रिमूव करोगे इट विल रीगेन इट्स ओरिजिनल शेप एंड साइज इफ इट इज विद इन इलास्टिक लिमिट इफ यू मूव बियॉन्ड द इलास्टिक लिमिट देन डिफरेंट थिंग हैपन वी डिस्कस दिस थिंग इन डिटेल इन द चैप्टर इलास्टिसिटी इज इट क्लियर ओके सर ओके नाउ एज द फोर्स इज डायरेक्टली प्रोपोर्शनल टू इलोंगेशन So when we equalize, we use a constant into x. That constant is called spring constant. Spring constant. SI unit Newton per meter. If you want to know the dimension, ML0 T minus 2. And here we put a negative sign. Negative sign indicate SINGE ना SIGN SIGN ही होता है साइन हाँ सर इंग्लिश में इतना दिक्कत होता है और जब मैं when I'm confused मुझे लगता है कि यहाँ पे गलत है क्या तो वो गलत ही होता है बचपन में इंग्लिश नहीं पढ़ा था ठीक से नेगेटिव साइन इंडिकेट नेगेटिव साइन इंडिकेट्स स्प्रिंग फोर्स ऑलवेज अपोज इलोंगेशन इज इट क्लियर यस सर इसके साथ साथ देखो और भी कुछ बेहतरीन चीज है लाइक इंपॉर्टेंट नोट सपोज ये जो है दिस इज द length of the spring that is the actual length of the spring so I think you understand what is the basic difference between the actual length and the elongation ek spring hai mano itna bada so that is the actual length now tum isko aise bada kiya to yahan se matlab pehle mano itna bada tha ab maine isko itna spring itna bada tha ab main isko itna bada kiya तो ये जो इतना बड़ा किया दिस इज द इलोंगेशन दिस इज द एक्चुअल लेंथ यस सर यस सर सो
इम्पोर्टेंट नोट में क्या है कि ये जो एक्चुअल लेंथ ऑफ द स्प्रिंग है इसको मैं अगर काट दू, मतलब हम लोग ऐसे करके अगर काट दे तो क्या होता है, स्प्रिंग कॉन्स्टेंट इज इनवर्सली प्रोपोर्शनल टू लेंथ, वेयर लेंथ एल इज द एक्चुअल एक्चुअल लेंथ ऑफ द स्प्रिंग। तो इसके ऊपर भी छोटा छोटा क्वेश्चन देता है कि एक स्प्रिंग को 3 इक्वल पार्ट में काटा गया तो उसका स्प्रिंग कांस्टेंट कितना हो जाएगा ईच का, थ्री टाइम्स। वेरी गुड, थ्री टाइम्स। सो इफ यू कट अ स्प्रिंग इन एन इक्वल पार्ट इट्स स्प्रिंग कांस्टेंट एन टाइम्स इंक्रीज, इज इट क्लियर? ओके, इसके बाद इस स्प्रिंग में और भी छोटा छोटा बहुत सारा बात होता है, जैसे मैंने तुम लोगों को प्रॉमिस किया था बताऊंगा तो बताता ही है, सीरीज सीरीज अरेंजमेंट, सीरीज अरेंजमेंट। सपोज मेरे पास एक स्प्रिंग, दो स्प्रिंग, तीन स्प्रिंग है और ये मास है, तो ये मास के कारण ये इधर जाएगा, इलोंगेशन करेगा। तो यहाँ पे मानो ये स्प्रिंग कांस्टेंट K1 है, स्प्रिंग कांस्टेंट K2 है, यहाँ पे स्प्रिंग कांस्टेंट K3 है। यहाँ पे अगर मैं फोर्स मेजर करूँ, अगर मैं स्प्रिंग का मास और स्प्रिंग का मास को अगर नेग्लिजिबल मान रहा हूं तो, नहीं तो फिर इसका ज्यादा इसका कम इसका ये हो जाएगा। अगर मैं तीनों स्प्रिंग का मास को नेग्लिजिबल मानू तो इसमें जितना फोर्स मुझे शो करेगा इसमें भी उतना ही फोर्स शो करेगा, इसमें भी इतना ही फोर्स शो करेगा, विच इज इक्वल्स टू योर अप्लाइड फोर्स। मतलब स्प्रिंग कॉन्स्टेंट में क्या होता है, सीरीज में क्या होता है, इक्वल फोर्स अप्लाई ऑन ऑल द स्प्रिंग्स, इज इट ओके? सो सीरीज अरेंजमेंट जानने का कि कैसे पता चलेगा कि ये सीरीज अरेंजमेंट है कि पैरेलल अरेंजमेंट है, यू हैव टू वेज। नंबर वन, सब में अगर सेम अमाउंट ऑफ फोर्स लग रहा है दैट मीन्स इट्स अ सीरीज अरेंजमेंट। सेकेंड वन इज देखो ये जो इलोंगेट किया, मतलब ये इलोंगेट किया एक्स थ्री, ये इलोंगेट किया एक्स टू, ये इलोंगेट किया एक्स वन, टोटल इलोंगेशन इज द सम ऑफ द इंडिविजुअल। इससे भी तुम पता कर सकते हो कि यस इट इज अ सीरीज, मतलब सीरीज में क्या होगा, कुल जो इलोंगेशन होगा दैट इज द इंडिविजुअल का सम होगा, है ना? यस यस। अच्छा, सो एज वी नो एफ इक्वल्स टू माइनस के एक्स, तो देखो सबके लिए फोर्स सेम है, सो हम क्या लिख सकते हैं, एक्स इज माइनस एफ बाई के विच इज द इक्विवेलेंट माइनस एफ वन by k1 minus f2 by k2 minus f3 by k3, but f1 is equals to f2 equals to f3, all are the same, so we can say minus f by k, matlab sab same hai, to minus f by k1 minus f by k2 minus f by k3, minus minus be cancel, so 1 by k is 1 by k1, 1 by k2, 1 by k3। मतलब स्प्रिंग कांस्टेंट में क्या होता है, सीरीज में रेजिस्टेंस का उल्टा होता है, क्या ये गौर किया तुम लोगों ने? रेजिस्टेंस का जो पैरेलल कनेक्शन होता है 1 by R is 1 by R1 plus 1 by R2 plus 1 by R3 from class 10, स्प्रिंग में ठीक इसका उल्टा होता है ना? Yes, sir. ये होता है। और अगर हम लोग, तो ये हो गया सीरीज कनेक्शन, अगर हम लोग पैरेलल कनेक्शन में जाएंगे, सो नाउ द पैरेलल अरेंजमेंट, नाउ द पैरेलल अरेंजमेंट, पैरेलल अरेंजमेंट में क्या होता है, गौर फरमाओ। हाँ, सपोज ये एक है, ये दूसरा है, ये तीसरा है, और वी कनेक्ट देम ऑल by a block of mass m। देखो ये k1, ये k2,
ये के थ्री, ड्यू टू दैट ये जब यहां से यहां आएगा, एक चीज ध्यान से देखो, ऑल दो दे हैव अ डिफरेंट स्प्रिंग कॉन्स्टेंट बट देयर इलोंगेशन इज सेम. तो इसका मतलब क्या है, पैरेलल कैसे समझोगे कि अलग अलग स्प्रिंग कॉन्स्टेंट में भी अगर सबका सेम इलोंगेशन हो रहा है तो इसका मतलब ये पैरेलल कनेक्शन है. तुम लोग देखोगे जैसे सोफा का गद्दी होता है या रिक्शा का जो गद्दी होता है उसमें स्प्रिंग लगाया जाता है, फिर बाइक में जो शॉकर होता है सामने दो शॉकर पीछे में दो शॉकर तो उसके अंदर स्प्रिंग रहता है. सो इसका अरेंजमेंट क्या, यहाँ पे दो यहाँ पे दो, सो दे ऑल आर पैरेलल अरेंजमेंट. क्यों, क्योंकि पैरेलल अरेंजमेंट में तुम्हारा क्या होगा कि टोटल फोर्स को डिस्ट्रीब्यूट करेगा. अगर ये मेरा टोटल फोर्स है तो ये इसके लिए F3, ये इसके लिए F2, ये इसके लिए F1. मतलब कैसे समझोगे कि टोटल फोर्स इज द सम ऑफ द इंडिविजुअल फोर्स, इसका मतलब ये है पैरेलल कनेक्शन. तो समझने का तरीका क्या है, सीरीज में सेम फोर्स एंड डिफरेंट इलोंगेशन फॉर द डिफरेंट स्प्रिंग कॉन्स्टेंट, पैरेलल में क्या है कि द टोटल फोर्स इज द सम ऑफ द इंडिविजुअल एंड इलोंगेशन इज सेम. तो जैसे सोफा में या रिक्शा का जो सीट है जब तुम तशरीफ रखते हो, आई थिंक यू अंडरस्टैंड व्हाट यू मीन बाय तशरीफ, तो तुम क्या देखते हो कि यू आर इन अ हवा में तुम्हारा तशरीफ रहता है, और किसी का अगर ज्यादा वेट है तो एकदम लगता है मिट्टी में बैठ गया. हाँ, तो उसका वेट क्या करता है, डिस्ट्रीब्यूट करता है. जिसका कम वेट है लगता है वो हवा में ऐसे करके है. सो यहाँ पे क्या है कि वो जो स्प्रिंग दिया हुआ है वो चार सब स्प्रिंग क्या करता है, तुम्हारा वेट को डिस्ट्रीब्यूट करवा देता है. सो दैट्स व्हाई वी यूज द स्प्रिंग इन, इवन वी यूज द स्प्रिंग इन ट्रेन. ट्रेन का जो पटरी है, पटरी के देखना हर एक पटरी में दो तीन मोटा मोटा लोहा का स्प्रिंग लगाया जाता है. तो स्प्रिंग जो है ये स्टेनलेस स्टील का बना हुआ रहता है बिकॉज स्टेनलेस स्टील का इलास्टिसिटी काफी अच्छा होता है और इजिली अवेलेबल भी होता है. तो इसलिए जब जैसे बाइक का वो शॉकर का जो स्प्रिंग निकलता है, इट्स अ वेरी रिक्सी वर्क, सो अचानक तुम खोल के मत करना, इतना जोर से वो स्प्रिंग निकलता है. इफ यू डोंट नो द टेक्निक तो तुम्हारा नाक कान फूट सकता है. सो बी केयरफुल, अगर कोई स्प्रिंग वहां से निकल रहा है शॉकर का स्प्रिंग, उसका थोड़ा डिस्टेंस मेंटेन करना. अगर उससे थोड़ा इधर उधर हो जाए तो वो इतना बुलेट की तरह स्पीड में निकलता है. इवन जो गन होता है, कोई भी बंदूक के अंदर स्प्रिंग रहता है, जब तुम टिगर दबाते हो वो क्या करता है, स्प्रिंग के साथ एक हैमर होता है, हैमर जाके उसका जो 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 बुलेट होता है उसमें जाके काफी जोर से हिट करता है. तो वो जो टिगर दबाने से जो हिट करता है, वो हिट करके क्या करता है, उसका जो बारूद है उसमें एक आग लगा देता है. अब उस आग लगाने के कारण पिछवाड़े से छुट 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 करके बारूद निकलता है और बुलेट फटफट फटफट करके सामने जाता है, न्यूटन्स थर्ड लॉ. यू अंडरस्टैंड? यस सर. ओके, सो ये छुट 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 फुट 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 फुट, ये सब लोकल लैंग्वेज अच्छा लगता है. सो इट्स वेरी टफ टू से दिस टाइप ऑफ थिंग्स इन इंग्लिश. हाँ, सो इसीलिए मेरे पास कोई ऑप्शन नहीं है. ओके, सो नाउ वी नो एफ इक्वल्स टू माइनस के एक्स. सो फॉर ऑल ऑफ देम सेम इलोंगेशन, देखो सबका सेम इलोंगेशन, सो वी कैन यूज के इक्विवेलेंट एक्स, के वन एक्स, के टू एक्स, के थ्री एक्स. सो के इज इक्वल्स टू के वन प्लस के टू प्लस के थ्री. इज इट ओके एवरीवन? यस सर. अच्छा, तुम लोग जब बाद में काफी जैसे स्पेशली मैकेनिक्स और मैकेनिक्स के बाद क्लास इलेवेंथ में दो चैप्टर ऐसा है जो किसी को भी पूछो, कितना भी अच्छा स्टूडेंट्स है किसी को भी पूछो, सबसे टफ यही दो चैप्टर कहता है सब कोई. एक है रोटेशन, रोटेशनल मोशन, और दूसरा जो सबसे बेहतरीन चैप्टर में से आता है, दैट इज अ सिंपल हार्मोनिक मोशन. और इस सिंपल हार्मोनिक मोशन में तुम्हें स्प्रिंग का बहुत सारा, मतलब वर्क पावर एनर्जी में ज्यादा क्वेश्चन नहीं मिलेगा, पर सिंपल हार्मोनिक मोशन में यू हैव डिफरेंट अरेंजमेंट ऑफ स्प्रिंग. ठीक है, तो वहां पे तुम्हें टाइम पीरियड निकालने देगा, और उस टाइम पीरियड निकालने के लिए एक फॉर्मूला होता है, टी इक्वल्स टू टू पाई रूट अंडर एम बाई के इक्विवेलेंट.
तो बेसिकली सब कुछ तो मुझे पता है, मेरा मेन काम होता है स्प्रिंग का क्वेश्चन में इस के इक्विवेलेंट को निकालना। तुम के इक्विवेलेंट निकाल लिया तो तुम्हारा काम खत्म। तो यहाँ से जो स्प्रिंग कॉन्स्टेंट तुम्हें मिलेगा इक्विवेलेंट स्प्रिंग, उसी का वैल्यू डाल दोगे तो तुम्हारा वो इक्वेशन सॉल्व हो जाएगा। मैंने क्या बोला, समझ में आया तुम लोगों को? Yes, तो yes, मेरा जो मेन यहाँ पे टारगेट है यही के इक्विवेलेंट को निकालना। याद रखना मैं इस के इक्विवेलेंट निकालना फिर सिंपल हार्मोनिक मोशन में बताने वाला नहीं हूँ। तो जो सीखना है यहीं पे सीख लो, जो क्वेश्चन करना है यहीं पे कर लो, ठीक है? अभी के अभी कर लो, बाद में फिर जब 3 महीना 2 महीना बाद फिर मैं स्प्रिंग का वो न्यूमेरिकल कराऊंगा तब मत पूछना सर ये कहाँ से हो गया, ये क्यों हो गया। जो बोलना है आज ही कर लो, ठीक है? अच्छा, अब हम तुम लोगों को छोटा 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 कुछ क्वेश्चंस देंगे और भी कुछ कॉन्सेप्ट सिखाएंगे, लेकिन पहले एक दो क्वेश्चंस देंगे और देखेंगे व्हाट इज योर आंसर, ठीक है? सो माय फर्स्ट क्वेश्चन इज सपोज क्वेश्चन नंबर 1, हाँ, यू हैव 1, 2, 3 3 spring connected, K, 2K, 3K. Question number 2, you have 3 spring, 1, 2, 3. M is the mass, iska bhi zarurat nahi hai, K, 2K, 3K. And you have one more question, question number 3, where you have K, 3K. You can move it in that direction or that direction. So in all these 3 questions, tell me what is the spring constant or equivalent spring constant. I give you. So dekho, ye wala to very simple hai. 1 by k you can write equivalent, that is 1 by k, 1 by 2k, 1 by 3k, 6 k is the LCM, 6 plus 3 plus 2, so 6, 7, 9, 10, 11, 11 by 6k, k equivalent is 6 by 11k. Is it okay for everyone? Yes, sir. Now this one is also the parallel arrangement. K equivalent is K plus 2K plus 3K, which is 6K, है ना? Yes, sir. दिक्कत हुआ होगा तो इसलिए, लेकिन ये दिक्कत का कुछ नहीं है, इट्स अ सिंपल वन। ध्यान से समझो, अगर मैं इसमें X कॉम्प्रेस करता हूं और अगर मैं इधर में फोर्स लगाता हूं तो ये कॉम्प्रेस करेगा, कितना कॉम्प्रेस करेगा x? Yes, sir. तो ये किधर फोर्स लगाएगा? इधर। अच्छा, ये कितना इलॉन्गेट करेगा x? अगर ये कॉम्प्रेस करेगा तो ये इलॉन्गेट करेगा ना? हाँ सर, x इलॉन्गेट करेगा। ये अगर इलॉन्गेट करेगा तो फोर्स किसका लगेगा, इसका ऑपोजिट डायरेक्शन में? Yes, sir. तो ध्यान से देखा, different value of k, same compression or elongation and force are applied in the same direction. So net force is additive nature. Ye dono force ek hi direction mein lag raha hai to add hoga. To kis mein force add hota hai? Series. But kis mein force add hota tha? Sorry, parallel. Parallel mein force add hota tha na? Haan? Aur parallel mein same elongation or compression, समझा? तो ये basically parallel connection है, so k equivalent is k plus 3k, that means 4k, जानोगे तब ना करोगे, समझा? Yes, sir. अच्छा, तो अब मैं एक और चीज बताने वाला हूँ, वो है कि अब देखो, अगर मेरे पास ऐसे करके थोड़ा भयंकर चीज दे दे तो घबराने का नहीं है,
ये है 2K, 2K, 3K, 4K, 4K, 6K, 4K, 4K, 3K. So what is the equivalent spring constant? इसको हमेशा या तो इधर या तो इधर. तो देखो ये दोनों सीरीज में हो गया है ना. Yes, sir. सेम वैल्यू में अगर सीरीज में है सो देखो अगर सेम वैल्यू है 1 बाई के प्लस 1 बाई के तो क्या हो गया 2 बाई के. सो के इक्विवेलेंट के बाई 2. वैसे ही अगर सेम वैल्यू अगर n तक है तो n के इक्विवेलेंट के बाई n. मतलब सेम वैल्यू जितना सीरीज में रहेगा बाई कर दो. यहाँ पे 2 है तो 2k डिवाइडेड बाई k. इसका इक्विवेलेंट k हो गया. हो गया ना. Yes, sir. का 4K by 2. 2K. 4K by 2. 2K. अब ये तीनों पैरेलल, ये तीनों पैरेलल, ये दोनों भी पैरेलल. Yes. So K equivalent is how much? K plus 3K plus 2K plus 6K plus 2K plus 3K. तो 6, 3 दो 5. 5, 6, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 17K. समझा? अच्छा अच्छा टीचर पागल हो जाएगा. Yes, sir. हाँ? Yes, sir. समझा एंट्रेंस में कितना माल मसाला है मेरे अंदर. नेक्स्ट टाइम हो गया? Yes, sir. अभिरूप फिर से तुम अपना ऑरियन के बुक में खोजना है. मैं नेक्स्ट टाइप बता रहा हूँ. अच्छा नेक्स्ट टाइप इज मतलब पैटर्न देखना. मैंने जिस पैटर्न में किया है क्या उस पैटर्न में है कि क्या क्या किया है ये देखना. हाँ यही तो असली चीज है ना. ये मानो K1 है, ये मानो K2 है, मनुखी. जब भी ऐसा क्वेश्चन देगा व्हाट इज द इक्विवेलेंट स्प्रिंग कांस्टेंट, इसमें ये अगर अगर सिमेट्री नहीं है. सिमेट्री मतलब कोई भी एक डायरेक्शन में ले जाओ कोई फर्क नहीं पड़ता है. अगर सिमेट्री नहीं है तो वो तुम्हें बोल देगा इसको किधर ले जा रहे हो. मानो मैं इसको इधर ले जा रहा हूं तो ये तुमको बोल देगा किधर ले जाना है. इज इट ओके? तो जिधर ले जाएगा के इक्विवेलेंट, पहला बात तो है ये पैरेलल है. तो के इक्विवेलेंट जो होगा जिधर बोल रहा है उस लाइन को देखो. तो ये जो है इसका ऑपोजिट में होगा इसके लिए F1. तो अगर ये इधर जा रहा है तो ये कॉम्प्रेस होगा तो इसके लिए इलॉन्गेशन होगा इधर F2, और ये भी कॉम्प्रेस हो रहा है तो इसके लिए F3 होगा. होगा ना. अब इस लाइन के रेस्पेक्ट में तुम्हें एंगल निकालो. मानो ये एंगल है थीटा वन, मानो ये एंगल है एक काम करो इसको टू के लिए टू मान लो, इसके थ्री जो मान लो, और ये तो सेम डायरेक्शन में है तो ये जीरो है, इसको भी थीटा वन मान लिया. हाँ मोस्टली थीटा वन इज जीरो, ठीक है. लेकिन कभी कभी मानो इसको ऐसे करके एंगल लगाए तो इधर में थीटा वन भी हो सकता है. समझ में आया क्या करना है? सबसे पहले जो फोर्स लगा है उस लाइन में जिधर लगा रहा है उसका ऑपोजिट डायरेक्शन में तीनों का फोर्स लेके उसी उसका कंपोनेंट उसमें दे देना है. इज इट क्लियर? अब इसको निकालने का तरीका है के इक्विवेलेंट इज पहला वाला के वन कॉस स्क्वायर थीटा वन, दूसरा वाला के टू कॉस स्क्वायर थीटा टू, तीसरा वाला के थ्री कॉस स्क्वायर थीटा थ्री. अगर दो तीन से ज्यादा होगा तो जितना है उतना. अब ये है फॉर्मूला. इस फॉर्मूला के ऊपर बेस करके अगर मैं तुम्हें एक क्वेश्चन दू, पहले मैं आंसर दिखाता हूं तुम्हें, तो आंसर निकालने से मतलब है. अगर तुम कहोगे सर ये कहां से आया तो मैं बता सकता हूं, लेकिन समझने में थोड़ा दिक्कत हो सकता है. वी कैन ट्राई अगर तुम लोगों को जानना है. मानो ये है k, ये है 2k, ये 3k और इसको इधर ले आया. तो एक बात देखो अगर इधर जाएगा तो इधर मेरा एक होगा f1,
इधर मेरा होगा एफ टू, इधर मेरा होगा एफ थ्री, है ना? होगा कि नहीं? हाँ, ये एंगल 120, ये एंगल 120, वी एंगल 11. मैंने बोला कभी कभी यूनिफॉर्म फॉर्मेट में भी दे सकता है, तो मैंने एक यूनिफॉर्म फॉर्मेट लिया, सबसे पॉपुलर क्वेश्चन. तो ये 120 का हाफ 60 डिग्री, ये 120 का हाफ 60 डिग्री, और ये वन ऑन द डायरेक्शन, तो जनरली ऑन द डायरेक्शन वाला जीरो हो जाएगा. सो के इक्विवेलेंट जो मुझे निकालना पड़ेगा, हम क्या लिखेंगे, के वन दैट इज के कॉस स्क्वायर जीरो डिग्री प्लस एफ टू के लिए कितना है, टू के, टू के कॉस स्क्वायर 60 डिग्री प्लस एफ थ्री के लिए 3k cos square 60 डिग्री. सो k प्लस 2k cos 60 होता है 1 by 2 square, 3k 1 by 2 whole square. तो k प्लस 2k by 4, 3k by 4, तो 4k प्लस 2k प्लस 3k 7, 9, 9 by 4k. कितना आसानी से निकाल लिया. तो अब देखना ओरिहंत इसको क्या किया है, जस्ट देखना, अगर ऐसा कोई क्वेश्चन मिले तो देखना ओरिहंत क्या किया है. ठीक है ओबिरूप? यस सर. खाली देखना, हाँ, ओरिहंत क्या किया है. अच्छा, तो जैसे मैंने ये जनरलाइज फॉर्मूला दिया है, अब देखो मैंने कितना आसान कर दिया. ऐसे करके अगर देगा, मानो ये दे दिया ऐसे करके, फोर्स वो कहीं पे भी लगा सकता है. अगर मानो फोर्स इधर लगाया, तो अगर इधर फोर्स लगाया तो हम इधर के लिए ले लेंगे F1, इधर ले लेंगे F2, इधर ले लेंगे F3, तो इसका एंगल, इसका एंगल. आर यू गेटिंग माय पॉइंट? यस. मुझे नहीं लगता है बहुत टफ हुआ. टफ हुआ क्या? ना ना, नो सर. अच्छा, अब अगर तुम चाहते हो कि मैं इसका कारण बोलूं कि कहां से ये फॉर्मूला आया, क्या तुम्हें चाहिए कहां से आया, कि अभी इसी से काम चल जाएगा? हाँ चाहिए चाहिए. चलो जब चाहिए तो बता देंगे. देखो एक्चुअली इसमें क्या होगा, इसमें दो काम हो रहा है. सबसे पहला क्वेश्चन हमारा नहीं है, कोई नहीं, चलो थोड़ा सा बता देता है इसका जो एक्चुअल फोर्स है. पहला वाला के लिए, बिकॉज दे ऑल आर द कंपोनेंट, तो पहला वाला कॉस थीटा वन, बिकॉज हमने यहाँ पे जीरो लिया इसलिए ये जीरो हो रहा है. अदरवाइज अगर इसका भी कोई डायरेक्शन है, थीटा वन एफ टू कॉस थीटा टू प्लस एफ थ्री कॉस थीटा थ्री, एक्चुअली दे आर ऑल आर पैरेलल बट इन टर्म्स ऑफ एंगल. तो के इंटू एक्स, जो एक्चुअल इलोंगेशन जो ये सिस्टम यहां से यहां आया, तो ये जो एफ वन है ये के वन एक्स वन कॉस थीटा वन, के टू एक्स टू कॉस थीटा टू, के थ्री एक्स थ्री कॉस थीटा थ्री. अब देखो मुझे तो x के फॉर्मेट में चेंज करना है ना, तो ये जो डिस्टेंस x1 x2, देखो अगर ये सिंपल मानो यहां से यहां आए, तो ये तो ऐसे आएगा ना. हाँ, ये तो ऐसे आएगा ना. तो ये सब का भी एक मतलब डिस्प्लेसमेंट, मतलब इलोंगेशन का भी एक x1 x2 क्या है, ये x2 रियल है. इसको अगर हम इन टर्म्स ऑफ x लाएंगे, तो इसके लिए हमें ये x एक और एंगल आएगा, समझा? k2 x cos theta 2 cos theta 2, k3 x cos theta 3 cos theta 3. इसका मतलब क्या, अब मैं x x को हटा सकता हूं, तो अब मेरा जो k आया वो k1 cos square theta 1, k2 दो cos theta है cos square theta 2, k3 cos square theta. मतलब इसमें दो बार कंपोनेंट हुआ, एक फोर्स का कंपोनेंट हुआ, एक इलोंगेशन का कंपोनेंट हुआ, दैट्स व्हाई वी यूज द स्क्वायर थीटा. ठीक है? यस सर. सो दिस थिंग्स आर वेरी वेरी हेल्पफुल, तुम्हारा टाइम काफी ज्यादा सेव करेगा. मतलब एग्जामिनर देखेगा कि साला ये पूरा फॉर्मूला थीटा फीटा नहीं लेके डायरेक्ट कहां से कर दिया, और यू गेट योर आंसर. और एंट्रेंस एग्जाम में तुम्हें आंसर से मतलब है. और बुक में देखोगे ये सब क्वेश्चन को देर देर दो दो पन्ना में फोर्स का ये कंपोनेंट वो कंपोनेंट ये कंपोनेंट तीनों लिया, एक्स को कॉमन किया, फिर उसका साथ एक्स को किया करके नेट फोर्स निकाला, देन दैट नेट फोर्स इज के इक्विवेलेंट करके काटा. तो इट टेक सो मच टाइम. तुमको अगर ये फॉर्मूला याद है, सो तुम फ्रैक्शन ऑफ सेकंड में आंसर कर सकते हो.
अच्छा तो ये तो गया मेरा स्प्रिंग कांस्टेंट का थैंक ये यू पार्ट। सर। हाँ अच्छा, इसके साथ जो मेरा बोर्ड एग्जाम में था, जो मेरा छोटा सा पार्ट मेरा बोर्ड एग्जाम में है, मैंने बोला था उसको आज कर देंगे, ज्यादा समय नहीं लगेगा। पोटेंशियल पोटेंशियल एनर्जी, एक्चुअली इसको बोला था इलास्टिक इलास्टिक पोटेंशियल एनर्जी फॉर स्प्रिंग। तो देखो मैं इसको दो तरीका से बताऊंगा, एक एनालिटिकल प्रोसेस में बताऊंगा, एक ग्राफिकल प्रोसेस में बताऊंगा। तो पहले मैं एनालिटिकल प्रोसेस से बता रहा हूं। मानो ये मेरा स्प्रिंग है के, और इसको मैं यहां से यहां तक इलोंगेट किया, तो ये यहां पे आया। ध्यान से देखो, mg इज एक्टिंग डाउनवर्ड। अच्छा स्प्रिंग फोर्स इज अपवर्ड है ना, और इलोंगेशन किधर है? इधर। स्प्रिंग फोर्स इज अपवर्ड और इलोंगेशन इज इधर है ना। यस सर। सो व्हाट इज द एंगल बिटवीन स्प्रिंग फोर्स एंड इलोंगेशन? 180। अच्छा स्प्रिंग फोर्स इसको इधर ले आ रहा है, तो स्प्रिंग फोर्स जो एक्सटर्नल फोर्स है कि इंटरनल फोर्स है? इंटरनल। तो स्प्रिंग फोर्स अगर इंटरनल फोर्स है, तो स्प्रिंग फोर्स के कारण जो वर्क डन होगा वही तो पोटेंशियल एनर्जी होगा। हाँ सर। और इफ यू डू इट एक्सटर्नली, तो एक्सटर्नल एनर्जी इज द वर्क डन बाय द एक्सटर्नल एनर्जी इज द नेगेटिव ऑफ पोटेंशियल एनर्जी। एम आई करेक्ट? यस सर। और वर्क डन बाय द सिस्टम इज इक्वल टू पोटेंशियल एनर्जी। मैं दोनों चीज को ही दिखाऊंगा, और ये भी दिखाऊंगा कि क्यों इन जनरलाइज फॉर्म हम लोग पोटेंशियल एनर्जी को नेगेटिव ऑफ वर्क डन लिखते हैं, जो कि एक्सटर्नल फॉर्म में क्यों एक्सटर्नल फॉर्म में लिखता है वो भी मैं तुम लोगों को एक्सप्लेन करूंगा। पहले इसको देख लेते हैं। तो वी कैन से वर्क डन बाय स्प्रिंग, वर्क डन बाय स्प्रिंग dW, दैट इज F डॉट dx, कैन वी राइट? यस। एंड व्हाट इज द एंगल? 180 डिग्री। F dx cos 180 डिग्री। और हमें मालूम है स्प्रिंग फोर्स इज माइनस kx, वी ऑलरेडी प्रूव इट। हाँ सर। तो यहां से मैं माइनस kx dx इंटू माइनस वन, तो प्लस kx dx लिख सकता हूं। सो टोटल वर्क डन इंटीग्रेशन, दैट इज के एक्स डी एक्स जीरो टू एक्स, सो डब्ल्यू इज के एक्स स्क्वायर बाई टू जीरो टू एक्स, तो हाफ के एक्स स्क्वायर इज द वर्क डन। सो एज दिस वर्क डन इज द वर्क डन बाय द स्प्रिंग, सो दिस वर्क डन स्टोर्ड एज ए पोटेंशियल एनर्जी इन द स्प्रिंग। यस सर। सो एज दिस वर्क डन is the work done by spring, so this work done stored as elastic potential energy of spring hai na, so spring ka potential energy kitna ho gaya? Half kx square, is it okay? अब देखो, अगर ये मेरा रेफरेंस पॉइंट है x is 0, अगर मैं इधर आता हूं तो x is positive, लेकिन ये कॉम्प्रेस करेगा तो x can be negative also। अगर मैं एक्सपेंशन को पॉजिटिव माना तो कॉम्प्रेशन इज नेगेटिव। तो देखो x का पॉजिटिव वैल्यू के लिए भी पॉजिटिव, नेगेटिव वैल्यू के लिए भी पॉजिटिव। सो इलास्टिक पोटेंशियल एनर्जी ऑफ स्प्रिंग ऑलवेज पॉजिटिव, मैंने जो बोला था। एक से अगर जीरो है तो जीरो हो सकता है, लेकिन नेगेटिव नहीं होगा। सर यदि आमरा निजेर वर्क टाइम करते चले नेगेटिव होगे ना? नहीं, तुम अगर करोगे तो एक्सटर्नल वर्क डन करोगे तो तुम्हारा एक्सटर्नल वर्क डन जो आएगा वो नेगेटिव आएगा, और पोटेंशियल एनर्जी के लिए नेगेटिव ऑफ वर्क डन पॉजिटिव हो जाएगा। This is the work done by the spring is positive. Yes, so sir. Work done by external agent is negative.
And that negative of work done is in terms of potential energy. Potential energy is a negative of external work done. Negative. The negative of negative is what? Positive. So you understand? But the potential though. সেটাই তো বলছি তো তো আমার আমার ওয়ার্কটা তো নেগেটিভ হবে না তোমার ওয়ার্ক ডান পারফর্ম নেগেটিভ হতে পারে কিন্তু ইলাস্টিক পটেনশিয়াল এনার্জি ইজ অলওয়েজ পজিটিভ হ্যাঁ ওটা বুঝছি আমার তো কথা হচ্ছে ইলাস্টিক পটেনশিয়াল এনার্জি নেভার নেগেটিভ ওকে স্যার ইয়েস সো ইউ আন্ডারস্ট্যান্ড দিস দিস ডেরিভেশন ইজ ভেরি ভেরি ইম্পর্টেন্ট এন্ড ইউ ক্যান এক্সপ্রেস ইট অর এক্সপ্লেইন ইট গ্রাফিক্যালি অলসো নাও দেখো গ্রাফিক্যালি মে এক ছোটা সা প্রবলেম আয়েগা और जिस कारण से हम लोग एक्सटर्नल वर्क डन के फॉर्म में ज्यादा अच्छा एक्सप्लेन करते हैं जो कि हर जगह पे बैठ जाता है मेरा वी नो एफ इक्वल्स टू माइनस के एक्स सो इसका अगर हम ग्राफिकली देखेंगे अगर ये फोर्स है अगर ये इलोंगेशन है तो द ग्राफ इज दिस फ्रॉम द फर्स्ट क्लास ऑफ ग्राफ आई थिंक इट्स ओके यस सर तो यहाँ पे तुम्हारा x इज पॉजिटिव और यहाँ पे फोर्स इज माइनस के एक्स हाँ वर्क डन इज फोर्स इनटू डिस्टेंस डिस्प्लेसमेंट मैंने यू हैव टू फाइंड आउट दिस वर्क डन एरिया ऑफ दिस वन यस सर सो वर्क डन बाय ग्राफ फोर्स वर्सेस position graph equals to area of the triangle OAB which is half OA into AB which is half x into minus kx that is minus half kx fine yes sir so ye jo work done aaya ye kaun sa work done aaya work done hum log ke dwara एक्सटर्नल एजेंसी वेरी गुड क्योंकि देखो हम लोग जब स्प्रिंग में एनालिटिकली देख रहे थे मेरे को फोर्स और डिस्प्लेसमेंट के बीच में एंगल पता चल रहा था लेकिन यहाँ पे कोई एंगल नहीं पता चल रहा है क्या व्हाट इज द एंगल बिटवीन फोर्स एंड द डिस्प्लेसमेंट मतलब कॉम्प्रेशन और एक्सपेंशन में एंगल अलग अलग हो रहा है वी कैन नॉट फाइंड इट फ्रॉम द ग्राफिकली तो ग्राफिकली में तुम्हारा वर्क डन नेगेटिव आया एंड दैट इज वर्क डन बाई work done by external agency so potential energy elastic potential energy equals to negative of external work done which is minus half kx square equals to half kx square so agar hum external work done karke potential energy ko define kare dekho you get the more appropriate na graphically tum direct potential internal potential energy ko explain karne mein fas jaoge ha sir fas so that's why the potential energy is negative of work done mane external work done ka opposition is more appropriate or क्योंकि तुम उसको एनालिटिकल में भी कर सकते हो ग्राफिकली में भी सेम प्रोवेब में कर सकते हो लेकिन अगर पोटेंशियल एनर्जी बाय द सिस्टम करना है ग्राफिकली में तुम फंस जाओगे ठीक है इसीलिए वो वाला ज्यादा एप्रोप्रिएट है ठीक है यहाँ पे तुम बोल सकते हो एज दिस इज नेगेटिव सो दिस वर्क डन इज द वर्क डन बाय एक्सटर्नल एजेंसी सो इवन बुक में भी वैसे ही करके किया है सो पोटेंशियल एनर्जी इज द नेगेटिव ऑफ वर्क डन इज इट क्लियर तो हम लोगों ने पोटेंशियल एनर्जी कर दिया अब मेरे पास सिर्फ एक लास्ट थ्योरी है अगर मैं वो कर देता हूं तो मेरा ये पूरा पार्ट कंप्लीट हो जाएगा सो देन आई कैन से दैट पार्ट इज कंप्लीट नहीं तो बच्चा लोग बोलेगा सर सिलेबस का तो कुछ पढ़ाता नहीं है खाली आलतू फालतू इधर उधर का पढ़ाता है जो हमारा कोई काम का नहीं है हाँ और हमें तो बोर्ड एग्जाम से मतलब है ये सब सोमनाथ सर कराता ही नहीं है कहता है बोर्ड का पढ़ाता है लेकिन खाली एंट्रेंस पढ़ाता है तो ऐसा बात नहीं है मैं बोर्ड एंट्रेंस दोनों के लिए पढ़ाता हूँ और बोर्ड का जो जो है मैं ज्यादा पढ़ा सकता हूँ कम कभी नहीं पढ़ाया ये मुझे कोई नहीं बोल सकता है कि सोमनाथ सर सिलेबस से कम पढ़ाता है जल्दी जल्दी शॉर्टकट में पढ़ा देता है ये कोई नहीं बोल सकता ये ब्लेम कोई नहीं दे सकता है ओके एटलीस्ट सिलीगुड़ी में द वेरी वेरी इंपॉर्टेंट कंजर्वेशन ऑफ क्या था कहाँ गया अरे यार कहाँ गया लास्ट पॉइंट
अरे अभी देखता है अभी। हाँ, कंजर्वेशन ऑफ एनर्जी इन इलास्टिक स्प्रिंग, ये बोट के लिए वेरी वेरी इंपॉर्टेंट है ना, कमिंग सून। बोट के लिए वेरी वेरी इंपॉर्टेंट है, कमिंग सून। तो मेरे पास एक स्प्रिंग है, ये मेरा है जब एक्सटेंशन जीरो, जिसको बोला जाता है मीन पोजीशन, और यहां से मैंने मानो यहां तक एक्सटेंड किया है ए तक, एक्सट्रीम पोजीशन पोजीशन। अच्छा, इसका इन बिटवीन मैंने एक जगह लिया है, चलो इसका इन बिटवीन मैंने एक जगह लिया है मानो x इक्वल्स टू x, ठीक है, इज इट क्लियर? अगर यहां से ये x है तो यहां से ये क्या हो गया, ये a माइनस x डिस्टेंस से है ना, तो देखो यहां पे सपोज दिस इज द a पॉइंट, दिस इज द b पॉइंट, दिस इज द c पॉइंट, सेम थिंग कैन बी हैपन इन दिस साइड आल्सो, हम लोग इस थ्री पोजीशन में देखेंगे। सो एट a, as it is the extreme position, before I release it, इसमें speed कितना है, zero? Yes, sir. So as the speed is zero, so kinetic energy is zero, potential energy is maximum. Yeah. So at A, V is zero, so kinetic energy is zero, and potential energy is half kA square, we can say. Yes, sir. So total energy, that is potential energy plus kinetic energy, that is half k a square plus zero, that is half k a square. Question number one. Now ab at B, maza ka baat dekho. At B, agar mujhe ye pata hai, to isse hum koi bhi position pe velocity nikal sakta hai, matlab speed nikal sakta hai. Jaise potential energy at B, मेरा क्या हो जाएगा, हाफ के एक्स स्क्वायर होगा, यस सर, है ना, टोटल एनर्जी इज ऑलवेज सेम, हाफ के ए स्क्वायर, सो हम टोटल एनर्जी इज पोटेंशियल एनर्जी प्लस काइनेटिक एनर्जी, टोटल एनर्जी इज हाफ के ए स्क्वायर, पोटेंशियल एनर्जी इज हाफ के एक्स स्क्वायर, एंड काइनेटिक एनर्जी हाफ एम एट बी स्क्वायर, कैन वी राइट इट, यस सर। So from this half of half cancel. So mere paas k a square minus x square is m vb square. So vb square is k by m a square minus x square. So velocity at b is root under k by m a square minus x square. Hum likh sakta hai, which is very, very important. Yes, sir. अब तुम खुद ही देखो, जब मैं यहाँ पे x का वैल्यू a पुट करूंगा, a square minus a square is zero. Yeah. Velocity is zero. Yes, sir. And speed is zero. So speed is zero, kinetic energy zero. अब इसी को मैं अगर at c पे पुट करता हूँ, at c देखो x is zero. So as the x is zero, if we put it there, vc, that is k by m a square minus zero square, that is k by m a square, which is a root under k by m. Can we write this? Yes, sir. So what about the kinetic energy? Kinetic energy is half m b c square, half m a root under k by m whole square, that is half a k square, and potential energy is zero, so total energy is potential energy plus kinetic energy, that is half k a square. Aha, humne ulta likh diya na, I'm sorry, k a square, is it clear? Yes, sir. So dekho yahan pe bhi total energy, this one yahan pe to total energy ye tha hi, aur yahan pe bhi total energy yahi hai.
इसका मतलब क्या है, अगर हम स्प्रिंग का कंजर्वेशन ऑफ एनर्जी देखें, दिस इज द टोटल एनर्जी, दिस इज मानो एक्स इक्वल्स टू प्लस ए एक्सट्रीम पोजिशन, एक्स इक्वल्स टू माइनस ए, इतना के बीच में मुझे देखना है। तो देखो मीन पोजिशन में योर पोटेंशियल एनर्जी इज जीरो एंड एट एक्सट्रीम पोजिशन योर पोटेंशियल एनर्जी इज मैक्सिमम, सो इट लुक लाइक एंड स्क्वायर फॉर्मेट में है, so it look like U shape, that is the potential energy, और kinetic energy ठीक उल्टा हो जाएगा, zero पे maximum, जहाँ पे elongation, यहाँ पे जब तुम छोड़ा, यहाँ से जब यहाँ पे आया maximum speed, due to maximum speed ये compress करेगा, फिर compress करके जहाँ zero हुआ, तो velocity धीरे-धीरे घटते-घटते zero, तो compression maximum, potential energy is maximum, kinetic energy is minimum, फिर ये release करना start करेगा, फिर maximum फिर ये, तो क्या हो गया ये to and fro motion, which is called a simple harmonic motion. So spring is the best example of simple harmonic motion. So ये हो गया kinetic energy, ये हो गया total energy, ये हो गया potential energy. Is it okay? Yes, sir. So that's it for today.